क्या आप जानते हैं क्वासाई फेडरल क्या है? क्वासाई फेडरल नेचर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है। अब क्वासाई फेडरल का क्या मतलब हुआ? क्वासाई फेडरल एक ऐसी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है दैट ब्लेंड्स बोथ फेडरल एंड यूनिटरी फीचर्स। इसे जानने से पहले हमें फेडरल और यूनिटरी फीचर्स के बारे में पता होना चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट एक ऐसी गवर्नमेंट है जहां पावर डिवाइडेड होती है सेंटर एंड स्टेट के बिटवीन। एग्जाम्पल यूएस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ब्राज़ील, स्विट्ज़रलैंड एटसेट्रा। इन कंट्रीज़ में हम फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देख सकते हैं। यूनिटरी गवर्नमेंट, यूनिटरी गवर्नमेंट में पावर सेंट्रलाइज्ड होती है एक गवर्नमेंट में जो कि है सेंट्रल गवर्नमेंट। एग्जाम्पल यूके, फ्रांस, चाइना, जापान एंड इटली एटसेट्रा। अब बात आई द क्वासी फेडरल नेचर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इन शॉर्ट हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ना ही प्योरली फेडरल है ना ही प्योरली यूनिटरी है, बट इट इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। जीनिक्स कैरेक्टराइज इट एज अ फेडरेशन with a strong centralizing tendency. Thank you.